आज मैं फेंसिडिल जो डीएक्स सिरप है उसका रिव्यू लेके आया हूँ। तो दोस्तों फेंसिडिल डीएक्स जो डीएक्स होती है उस सिरप के जो कंपोजिशन जो दवा उसमें होती हैं जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करने में काम करता है। यह एलर्जी के लक्षण जैसे बहती नाक और आँखों में पानी आना और छींक, गले और इरिटेशन में राहत देता है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्रोडक्शन की। तो जो फेंसिडिल डीएक्स सिरप को डॉक्टर की सलाह से ही दी जानी चाहिए। इसकी खुराक की अवधि के अनुसार भोजन के साथ और या बिना भोजन के लिए लिया जाता है, भोजन के से लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पांस पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोक देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी ख़राब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती है या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट जो इसका होता है वो दोस्तों मिचली, पेट खराब होना और चकत्ते हैं। इनमें से अधिकांश स्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर को बता दें। इस दवा से चक्कर और नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसे कोई भी काम ना करें जिसके लिए आपको मानसिक फोकस की ज़रूरत हो। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें, क्योंकि इससे और अधिक चक्कर आ सकते हैं। यह दवा लेते समय बहुत सारे जो फ्लूइड्स होते हैं उन्हें लेना फ़ायदेमंद है। और इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर संबंधी और कोई बीमारी हो तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बता देना चाहिए, ताकि वह आपको एक उचित डोज दे सके। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों जो फेंसिडिल सिरप होती है इसके जो फ़ायदे की बात कर ले यानी लाभ की बात कर लेते हैं तो सूखी खांसी का इलाज, सूखी खांसी इसे नॉन जो प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है। ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं होता है यानी बनता है। इसमें परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में जो खरखरे जोपन होता है से जुड़ा होता है और यह जुकाम, फ्लू और एलर्जी और गले के जो इरिटेशन होती है उसके कारण हो सकता है। फेंसिडिल डीएक्स सिरप सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों में पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश में राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा में मदद करेगी। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। फेंसिडिल डीएक्स सिरप आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू कर देता है और यह इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा पर्ची में लिखे गए के अनुसार ही लें। अगर जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक इसका इस्तेमाल बंद ना करें। फेंसिडिल डीएक्स जो सिरप के जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो कॉमन होते हैं दोस्तों। इसके जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो पेट दर्द यानी पेट ख़राब हो सकता है आपका और आपको नींद भी आ सकती है हल्की हल्की। और बात कर लेते हैं फेंसिडिल डीएक्स सिरप के जो इस्तेमाल को यानी कैसे करते हैं। तो इस दवा की जो खुराक होती है वो अनुपान होती है उसकी अवधि के अनुसार अपने डॉक्टर की सलाह पर ही लें। इस्तेमाल करने से पहले लेवल की जांच जरूर कर लें। इसे मापने वाले कप और मापें और फिर पिएं। इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह से हिलाएं, क्योंकि ये सस्पेंशन होता है। और फेंसिडिल डीएक्स सिरप को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर हुआ कि आप इसे एक तय समय पर ही लिया जाए। फेंसिडिल डीएक्स सिरप जो होती है वो किस प्रकार काम करती है। तो दोस्तों जो फेंसिडिल जो सिरप होती है वो दो दवा का मिश्रण होता है, यानी क्लोरामफेनिकल और मैलिएट और डेक्स्ट्रोमिथाफ्रेन होती है इसके अंदर हाइड्रोब्रोमाइड, जो सूखी खांसी में राहत देता है। इसमें जो क्लोरामफेनिकॉल होता है, मैलिएट होता है, वो एक एंटी एलर्जिक है जो केमिकल मैसेंजर यानी हिस्टामिन के प्रभाव को रोककर जो एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करता है। और जो इसमें डेक्सामेथोप्रेन जो हाइड्रोब्रोमाइड है वो एक खांसी को दबाने वाला तत्व है।
जो मस्तिष्क में खांसी के केंद्र को गतिविधियों को कम करके राहत प्रदान करता है। और दोस्तों इसके खास टिप्स की बात कर लेते हैं तो फेंसिडिल DX सिरप सूखी खांसी को दूर करने में मदद करता है। सिरप को किसी नियमित टेबल स्पून यानी ये जो चम्मच है वो चम्मच से नहीं बल्कि एक विशेष खुराक मापने वाले स्पून या कप में ही मापें, जो इसके साथ जो कप आता है। इस दवा का सेवन करते समय जो कंजक्शन को कम करने और गले को लुब्रिकेट करने में मदद करने के लिए अतिरिक्त तरल पदार्थ भी हैं। इसके कारण चक्कर आ सकते हैं और सुस्ती हो सकती है, इसलिए गाड़ी चलाते समय या कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिसमें ध्यान लगाए या फिर एकाग्रता की ज़रूरत पड़ती है, उसमें सावधानी बरतें। फेंसिडिल DX जो सिरप लेते समय शराब का सेवन ना करें, क्योंकि इससे बहुत अधिक जो डाउन एनर्जी होती है वो हो सकती है और ये गंभीर स्थिति के संकेत हो सकता है। तो दोस्तों आपको ये कैसा लगा रिव्यू? तो दोस्तों अगर आपको ये अच्छा लगा तो इसे लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि उन्हें भी ये नॉलेज प्रोवाइड हो सके। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच दोस्तों।